जो अल्लाह की नहीं सुनते। उन्हीं को सबसे ज्यादा दौलत क्यों मिलती है? जानने से पहले अगर आप भी सवाब की नियत से लाइक करके कमेंट में लिखेंगे माशाअल्लाह, तो इंशाअल्लाह आपको भी सवाब मिलेगा। कभी सोचा है जो लोग नमाज नहीं पढ़ते, गुनाहों में डूबे रहते हैं, वो इतनी रोजी, इतनी सक्सेस कैसे पा लेते हैं? क्या ये अल्लाह की नाफरमानी का इनाम है? नहीं, बल्कि ये सबसे खतरनाक आजमाइश है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब वो भूल जाते हैं जो उन्हें नसीहत की गई, तो हम उनके लिए हर चीज के दरवाजे खोल देते हैं। यहाँ तक कि जब वो दी गई नेमतों में मग्न हो जाते हैं तो अचानक उन्हें पकड़ लेते हैं। यानी जो अल्लाह से दूर है, उन्हें दी गई दौलत, शोहरत, ये सब इज्जत नहीं बल्कि एक मोहतबर फरेब है ताकि वो और भटक जाएं। हदीस में है, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत। तो अगर किसी नाफरमान को सब कुछ मिल रहा है तो इसे रब की रहमत मत समझो, बल्कि डरने की बात है, क्योंकि जब हिसाब होगा तो सबसे ज्यादा हिसाब उसी से लिया जाएगा।